નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પાઠ બે કે જે સત્ર એક ની અંદર આવે છે જેનું નામ છે ઈદગાહ આ પાઠના સોધ્ય પોથી પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો

जिसमें पहले में आएगा अमीना दूसरे में आएगा तीन तीसरे में आएगा धैर्य चौथे में आएगा चिमटा उसके बाद पांचवे में आएगा ईदगाह छठे में आएगा तीस सातवें में आएगा मिठाइया आठवें में आएगा सानी नौवे में आएगा मृत्यु होना और दसवें में आएगा सबील प्रश्न दो प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला ईद का त्योहार कब आता है तो ईद का त्योहार रमजान महीने में पूरे तीस रोजों के बाद आता है दूसरा ईदगाह जाते बच्चों ने रास्ते में क्या क्या देखा तो बड़ी बड़ी इमारतें अदालत कॉलेज, हलवाई की दुकानें खिलौनों की दुकानें देखी तीसरा हामिद का दिल क्यों बैठ गया तो चिंते का भाव छह पैसे सुन के हामिद का दिल बैठ गया चौथा हामिद का चिमटा क्या क्या बन सकता था तो हामिद का चिमटा बंदूक फकीर का चिमटा और मंजीरा बन सकता था पांचवा हामिद के पिता की मृत्यु कैसे हुई तो हामिद के पिता की मृत्यु हैजे के कारण हुई छठा हामिद लोहे की दुकान पर क्यों रुक गया तो हामिद लोहे की दुकान से चिमटा खरीदने के लिए रुक गया लोहे की पांच वस्तु के नाम लिखिए तो कढ़ाई, तवा पलंग दरवाजा और चिमटा प्रश्न तीन प्रश्नों के उत्तर लिखिए जिसमें पहला बच्चे क्यों खुश थे तो बच्चे तरह तरह के खिलौने लेकर तरह तरह की मिठाइया खाकर मेले में घूम रहे थे इसलिए बच्चे खुश थे दूसरा हामिद ने चिमटा ही क्यों खरीदा तो हामिद को याद आया कि जब दादी तवे से रोटी उतारती है तब उनकी उंगलियां जल जाती है यदि मैं चिमटा ले जाऊं तो घर में एक काम की चीज आ जाएगी इसलिए हामिद ने चिमटा लिया तीसरा हामिद के चिमटे का क्या प्रभाव पड़ा तो हामिद के चिमटे का यह प्रभाव पड़ा कि उनके दोस्तों ने अपने अपने खिलौने हामिद को खेलने के लिए देने लगे। चौथा अमीना ने हामिद को दुआएं क्यों दी तो हामिद ने मेले में से अमीना के लिए एक चिमटा लिया था जो हामिद का अमीना के प्रति स्नेह और त्याग दर्शाता है इसी वजह से अमीना हामिद को दुआएं देती है पांचवा गांव में हलचल क्यों मची तो ईदगाह गए गांव के सभी लोग गांव वापस आ गए थे इसलिए गांव में हलचल मची थी छठा के वकील का अंत कैसे हुआ तो नूरे का वकील नूरे के द्वारा पंखा डालते समय पंखे की हवा से या पंखे की चोट से नीचे गिर गया और टूट गया इस प्रकार नूरे के वकील का अंत हुआ सातवा अमीना की आंखों में आंसू क्यों आ गए तो हामिद का अमीना के लिए त्याग और जब्त देखकर अमीना की आंखों में आंसू आ गए प्रश्न चार निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए तो यह चिमटा कोई खिलौना है महमूद कहता है दूसरा मेरी खंजरी से बदलोगे सम्मी कहता है तीसरा मैंने मोल लिया है आमिद कहता है चौथा यह चिंता कहां से लाया अमीना कहती है पांचवा यह चिंता क्यों लाया बुद्धू तो यह मोहसिन कहता है प्रश्न पांच आपने देखे हुए मेले के बारे में लिखिए तो विद्यार्थियों मित्रों तुम्हारी आसपास जो कोई मेला हो भरता हो तो तुम तो तुमैं विषय पर लिख सको अभी मैं नमूना रूप मेला विषय थोड़ी बातों लिखी है तो तो लखी सको त्यार प्रश्न इस इकाई में से मुहावरे वाले वाक्य लिखिए तो पहला अमीना का दिल कचोट रहा है दूसरा होगा अल्लाह ही बेडा पार लगाए तीसरा हामिद के पैरों में जैसे पर लग गए हैं। चौथा नमाज खत्म हो गई लोग आपस में गले मिल रहे हैं पांचवा हामिद का दिल बैठ गया छठा तुम्हारे खिलौने कितना ही जोर लगाए मेरे चिमटे का बाल भी बाका न कर सके सातवा मिया भिस्ती नीचे आए और सुरलोक सिधार गए आठवा अमीना ने छाती पीट ली सातवां प्रश्न समानार्थी शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जिसमें शीतल का समानार्थी होगा ठंडा वाक्य गर्मी के दिनों में शीतल जल राहत देता है दूसरा प्रसन्न का समानार्थी होगा आनंदित वाक्य परीक्षा में अच्छे अंक आने पर आर्य प्रसन्न हुआ तीसरा दुर्भाग्यपूर्ण तो उस निगोडी बिल्ली ने सारा दूध गिरा दिया स्नेह का होगा प्रेम तो माँ का बच्चों के प्रति असीम स्नेह होता है पांचवा अंधकार तो तो बिजली जाने से पूरे घर में अंधकार छा गया प्रश्न आठ निम्नलिखित कहानी को अपने शब्दों में पूर्ण कीजिए तो विद्यार्थी मित्रों वार्ता अपना शब्दों में अपने पूरी छे, तो अं मैं नमूनारूप वार्ता से लिखी है तमने आवारता पसंद आए तो तुम्ही आप प्रकारे पूरिश करू शको अथवा तो तुम्ही तुम्हारी रीते पण ने पूरी कर सकोच. ત્યારपछी नवमो प्रश्न छे परिच्छेद को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए जिसमें पहला प्रश्न है पोंगल का पर्व मनाया जाता कहां मनाया जाता है तो उत्तर होगा दक्षिण भारत दूसरा पोंगल पर्व के लिए कौन सा विधान गलत है तो उत्तर होगा इस दिन चंद्र की अर्चना की जाती है तीसरा परिच्छेद का उचित शीर्षक चुनिए तो त्योहार का महत्व या पोंगल का महत्व यह भी हम रख सकते हैं चौथा समानार्थी शब्द की गलत जोड़ पहचानिए तो होगा देवता और दानव पांचवा उत्तर दक्षिण तो अवसर का होगा आफत प्रश्न दस विलोम शब्द देकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए प्रभात तो संध्या वाक्य होगा प्रभात में सूर्योदय होता है जबकि संध्या में सूर्यास्त होता है शीतल का होगा उष्ण वाक्य गर्मी में शीतल पेय अच्छे लगते हैं जबकि सर्दी में उष्ण पेय तीसरा संभव का होगा असंभव तो कड़ी मेहनत से कुछ भी संभव है लेकिन बिना प्रयास के सब असंभव चौथा नफरत का होगा प्रेम वाक्य नफरत इंसान को अलग करती है जबकि प्रेम जोड़ता है पांचवा नासमझ का होगा समझदार वाक्य नासमझ व्यक्ति की गलतियां समझदार व्यक्ति सुधारता है प्रश्न ग्यारह ऐसा क्यों कहा होगा पहला किसने बुलाया था इस निगोड़ी ईद को ऐसा क्यों कहा गया यहाँ पर आप देख सकते हैं और दूसरा है मानव भातृभाव का एक सूत्र समस्त आत्माओं को एक कड़ी में पिरोए हुए है तो दोनों के उत्तर आप यहां पर देख सकते हैं तीसरा है सम्मी ने कहा मेरी खंजली खंजरी से बदलोगे दो आने की है और चौथा उनकी अपनी जेबों में कुबेर का धन भरा हुआ है दोनों के उत्तर आप यहां पर देख सकते हैं प्रश्न बारह मेरा प्रिय त्योहार इस विषय पर निबंध लिखिए तो विद्यार्थी मित्रों अही तो मारा प्रिय त्योहार विषय में नमूना रूप थोड़ा वाक्य लखेला है तमने आ निबंध पसंद आवे तो तमे ते लखी सको अथवा तो, तो तमे बीजा कोई निबंध पण લખી શકો છો આશા રાખું છું અમારો વિડિયો આપને ગમ્યો હશે અહી આપણો પાઠ 1 પાઠ 2 ઈદગહના સ્વાધ્યાય પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો પૂરા થઈ છે આગળના પાઠના વિડીયો અને પીડીએફો મેળવવા માટે અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસ્ટડીએફ થી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો જેમાં આપને ધોરણ આઠ તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફો મળી રહેશે તો ફરી મળીશું નવા વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી आजो नमस्कार विधि